अगर आपके पास आईटेल A70 मोबाइल है और इसमें आवाज़ का मसला आ रहा है, जैसे माइक काम नहीं कर रहा, स्पीकर में आवाज़ नहीं आ रही या रिंगर बिल्कुल खामोश है, तो ये वीडियो आपके लिए बेहतरीन हल है। अक्सर सारिफीन को शिकायत होती है कि कॉल के दौरान आवाज़ नहीं जाती या दूसरी तरफ वाले को आवाज़ साफ सुनाई नहीं देती। इसी तरह कुछ लोगों को ये मसला होता है कि स्पीकर में आवाज़ कम या बिल्कुल नहीं आती और मोबाइल की घंटी रिंगर भी नहीं बजती। इस वीडियो में हमने मुकम्मल तरीका बताया है कि आप किस तरह नंबर 1 आईटेल A70 माइक प्रॉब्लम सॉल्यूशन, नंबर 2 आईटेल A70 स्पीकर रिपेयर, नंबर 3 आईटेल A70 रिंगर जंपर सॉल्यूशन, नंबर 4 कम या खराब आवाज़ का मुकम्मल इलाज, नंबर 5 माइक, स्पीकर और रिंगर की मरम्मत या तब्दीली का तरीका। ये गाइड खास तौर पर मोबाइल रिपेयरिंग टेक्नीशियंस और नए सीखने वालों के लिए है, ताकि वो आसानी के साथ आईटेल A70 के आवाज़ के मसाइल हल कर सकें। 10 तक वीडियो को आखिर तक देखें ताकि आपको मुकम्मल हल मिल सके। मज़ीद मोबाइल रिपेयरिंग वीडियोस के लिए चैनल को सब्सक्राइब करें।